फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक मेडिसिन बनाना सिखाऊंगी। इस मेडिसिन को बनाने के लिए चाहिए अदरक और शहद। इस मेडिसिन से आप अगर आपका गला खराब है या फिर आपको सर्दी या जुकाम है वो आपका सही हो जाएगा। तो चलिए इस मेडिसिन को बनाना शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं मेरे पास एक कद्दूकस है और ये काटा हुआ अच्छे से अदरक है, तो इसको मैं अच्छे से कद्दूकस कर लूँगी। आप सब देख सकते हैं अदरक कद्दूकस थोड़ा सा ही किया है मैंने अभी, पर मैं और कर लेती हूँ। तो ये अदरक को हम अच्छे से इसका रस निकाल लेंगे। अदरक का रस अच्छे से निकल चुका है। अब मुझे एक चम्मच लेना है। इस चम्मच में मैं डालूंगी एक चम्मच शहद। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने लिया एक चम्मच शहद और इस रस को मैं इस शहद में मिलाऊंगी। तो ये मिल चुका है। अब हमें इस चम्मच के शहद को पीना है। सिर्फ एक चम्मच ही लीजिए, इससे आपका गला बिल्कुल सही हो जाएगा। तो सिर्फ एक चम्मच ही लेना है। बहुत ही बढ़िया मेडिसिन आपको बताई है मैंने, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। घर पर भी बना सकते हैं बहुत इजीली। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग घर पर ही बीमारी से ठीक हो सके। धन्यवाद।